अगर आप गलती से इस फ्लाइट में होते तो आज आप इस दुनिया में नहीं होते। दरअसल 1954 में सेटियागो एयरलाइंस के एक फ्लाइट ने जर्मनी से ब्राजील के लिए उड़ान भरी और 18 घंटे बाद उस फ्लाइट को ब्राजील में लैंड करना था। लेकिन टेक ऑफ के कुछ घंटों बाद वो फ्लाइट आसमान में कहीं गायब हो गई। उसके बाद कई दिनों तक उस प्लेन से कांटेक्ट करने की कोशिश की गई, लेकिन उस प्लेन से कांटेक्ट नहीं हो पाया। लोगों को ऐसा लगने लगा था कि उस फ्लाइट में बैठे लोगों को उन्होंने खो दिया है। लेकिन 35 साल बाद 1989 में उसी फ्लाइट ने ब्राजील के एक एयरपोर्ट पर लैंड किया। कुछ अधिकारियों ने जब फ्लाइट के अंदर जाकर देखा तो सभी यात्रियों के कंकाल बैठे मिले, और तो और पायलट का भी कंकाल बैठा मिला। तो सवाल ये उठता है कि फ्लाइट लैंड किसने की।